अरे बकरी, सुना तुमने? लोमड़ी की शादी होने वाली है। पूरा जंगल जैसे किसी झटके में है। सबकी जुबान पर बस उसी का नाम है। सुबह से मैं हर डाल पर घूम आया, पर किसी को नहीं पता कि दूल्हा कौन है। क्या सच में लोमड़ी शादी कर रही है? ये तो वो है जो किसी पर भरोसा ही नहीं करती। मुझे तो यकीन ही नहीं होता कि वो किसी से रिश्ता जोड़ेगी। कहीं ये भी उसकी कोई नई चाल तो नहीं? अरे चाल हो या प्यार, खबर तो मजेदार है ना। सुबह सुबह जब ये सुना तो मैंने अपनी उड़ान ही रोक ली। शादी अगर सच है तो जंगल का नजारा बदलने वाला है। लोमड़ी अगर मंडप में बैठेगी तो जरूर कुछ बड़ा प्लान होगा उसके दिमाग में। वो तो हमेशा कहती थी, दुनिया में कोई मुझसे होशियार नहीं। देखना, इस बार दूल्हा ही फंस जाएगा उसके जाल में। कभी कभी जो ज्यादा होशियार बनता है वो अपनी ही चाल में उलझ जाता है। मुझे डर है कि ये शादी किसी नए तूफान की शुरुआत न हो। लोमड़ी का भरोसा करना आसान नहीं, बंदर भाई। अरे बकरी, तू हमेशा शक में ही रहती है। अगर वाकई लोमड़ी को कोई मिला है तो शायद वो बदल गई हो। कभी कभी सबसे चालाक दिल भी किसी सच्चे जज्बे के सामने झुक जाता है। बदलना मुश्किल है तोता। लोमड़ी ने पूरे जंगल को अपनी कहानियों से नचाया है, पर अगर ये सच में प्यार है तो इस बार कहानी का अंत कुछ और होगा। जो भी हो, मैं कल की शादी देखने जरूर जाऊंगी। देखते हैं वो रहस्यमयी दूल्हा कौन है और क्या लोमड़ी सच में मोहब्बत कर सकती है या नहीं। चलो तो सही बकरी, कल जंगल का सबसे बड़ा दिन होगा जब सबके सवालों का जवाब मिलेगा। शादी का मंडप तैयार हो या नहीं, लेकिन तमाशा जरूर तैयार है। जंगल की हवाओं में आज एक अजीब उत्सुकता थी। हर जानवर अपनी कहानी गढ़ रहा था। हर दिल में सवाल था, दूल्हा आखिर कौन? और वहीं किसी पेड़ की छाव में लोमड़ी अकेले मुस्कुरा रही थी, जैसे सब जानती हो। अगली रात जंगल का माहौल पूरी तरह बदल चुका था। हर तरफ हलचल थी, फूलों की खुशबू और रंगीन पत्तों की सजावट। लेकिन अब भी किसी को नहीं पता था दूल्हा कौन है। सुनो सब लोग, लोमड़ी ने कहा है कि इस बार कोई गड़बड़ी नहीं होनी चाहिए। हर डाल, हर झाड़ी सजी दिखनी चाहिए। ये शादी जंगल की पहचान बनेगी। मंडप ऐसा लगना चाहिए जैसे चांद धरती पर उतर आया हो। हाथी भैया, मैंने फूल तो लाए हैं, पर इतने सारे पत्ते कौन गूंथेगा? पूरा जंगल तो काम में लगा है, पर समय बहुत कम है। लोमड़ी जी ने कहा है, जो देर करेगा उसे निमंत्रण नहीं मिलेगा। अरे बच्ची, शादी पहली बार हो रही है जंगल में, तो मेहनत तो करनी ही पड़ेगी। और फिर ये कोई मामूली जानवर नहीं, हमारी चालाक लोमड़ी की शादी है। उसकी सोच जितनी बड़ी, उसकी तैयारियां भी वैसी ही होंगी। अरे हाथी भैया, ऊपर वाली डाल पर माला टेढ़ी लटक गई है। अगर लोमड़ी ने देख ली तो पूरा मूड खराब हो जाएगा। वो तो एक फूल भी उल्टा देखे तो गुस्से से कांटे उगा दे। तू चिंता मत कर तोते, मैं सून से संभाल लूंगा। लोमड़ी चाहे जितनी तुनक मिजाज हो, लेकिन उसके दिल में अब कुछ तो बदल गया है। सुना है इस बार वो सचमुच खुश है, जैसे कोई पुराना दर्द मिट गया हो। पर भैया, अगर वो सच में खुश है तो दूल्हा क्यों छिपा रखा है? कहीं ऐसा न हो कि फिर कोई चाल चल रही हो। लोमड़ी की मुस्कान जितनी मीठी दिखती है उतनी ही डरावनी भी होती है। अरे तू शक मत कर गिलहरी, कभी कभी जो सबसे ज्यादा रहस्यमय लगता है वही सबसे सच्चा निकलता है। शायद ये लोमड़ी की नई शुरुआत हो, पुराने गुनाहों से दूर। मैंने लोमड़ी की आंखों में कल रात देखा था। वहां कोई छल नहीं था, बस एक अजीब सी शांति थी, जैसे वो किसी पुराने बोझ से मुक्त हो गई हो। मुझे लगता है इस बार कहानी कुछ अलग है। उम्मीद तो मैं भी यही करती हूँ, क्योंकि अगर ये शादी सचमुच प्यार की है तो जंगल को एक नई कहानी मिलेगी, और अगर ये छल है तो शायद किसी का दिल टूटेगा। जंगल अब एक रंगीन स्वप्न बन चुका था। हर कोने में उम्मीद और शक की गंध घुली थी, और उस सबके बीच लोमड़ी चुपचाप बैठी थी, जैसे किसी बड़ी भूमिका की तैयारी कर रही हो। अरे ये कौन आ रहा है धीरे धीरे, लंबा चौड़ा, और उसकी चाल जैसे किसी शिकारी की हो। मुझे तो उसकी आंखों में कोई अजीब सी चमक दिख रही है। अरे मैं कह रहा था ना, ये शादी सीधी नहीं होगी। देखो, पूरा माहौल अचानक डर में बदल गया है। क्या लोमड़ी ने किसी खतरे को अपने हाथों बुला लिया है? रुको, ये तो लकड़बग्घा है। अरे, लोमड़ी ने दूल्हे के रूप में लकड़बग्घे को चुना है। लकड़बग्घा, ये तो वही है जिसे जंगल का सबसे निर्दयी कहा जाता था।
वो जो कभी किसी का दर्द नहीं समझता था, बस अपनी हंसी में सब डुबा देता था। लोमड़ी ने उससे शादी क्यों चुनी? इसमें जरूर कोई राज है। हाँ, मैंने चुना है लकड़बग्घे को, क्योंकि उसने वही किया जो किसी ने नहीं किया। मेरा साथ उस वक्त दिया जब मैं अकेली थी। दुनिया ने मुझे चालाक कहा, उसने मुझे इंसानियत दिखाई। मैंने लोमड़ी में वो देखा जो कोई नहीं देख पाया। उसके जालों के पीछे एक थका हुआ दिल था जो सुकून ढूंढ रहा था। मैं उसके छल को नहीं, उसके दर्द को समझ पाया। सच कहूं तो अब तो मेरी उड़ान भी रुक गई है। जिस लोमड़ी को मैं सबसे चालाक मानता था, उसमें इतना दिल भी है। शायद हम सब उसे देख नहीं पाए। कभी कभी हम दूसरों की छवि में इतने अंधे हो जाते हैं कि उनकी सच्चाई भूल जाते हैं। लोमड़ी ने हमें ये सिखाया है कि हर कहानी के दो पहलू होते हैं, और शायद ये शादी उसी सच्चाई का दूसरा पहलू है। अगर ये प्यार है तो ये जंगल की सबसे अनोखी कहानी बनेगी। दो अलग टूटे हुए दिलों का मिलन जो सबको सिखाएगा कि बदलाव संभव है। लोमड़ी ने आज खुद को नहीं, अपने अतीत को माफ किया है। अब से कोई मुझे चालाक नहीं कहेगा, क्योंकि अब मेरा साथ कोई ऐसा है जो मुझे समझता है। ये रिश्ता धोखे पर नहीं, भरोसे पर टिका है, और यही इस जंगल के हर जीव के लिए सबसे बड़ा संदेश होगा। हवा थम सी गई थी, शोर शांत हो गया था। जंगल ने पहली बार लोमड़ी को मुस्कुराते देख, बिना किसी योजना के, सच्चे दिल से। लेकिन ये तो बस शुरुआत थी। आने वाली रात कुछ और कहानियां लेकर आने वाली थी। रात घिर चुकी थी, जंगल रंग बिरंगी रोशनी में नहा रहा था, और हर पेड़ साक्षी था लोमड़ी की अनोखी शादी का। पर इस खूबसूरत माहौल के बीच किसी की निगाहें मंडप के पीछे कुछ ढूंढ रही थी। अरे बंदर, ये कैसी खामोशी है? शादी की रात है, मगर लोमड़ी और लकड़बग्घा दोनों कुछ ज्यादा ही चुप हैं। क्या उनके बीच कुछ ऐसा छिपा है जो हमें दिख नहीं रहा? तूने सही कहा तोते। मैंने देखा, जब वो दोनों वचन ले रहे थे तो लोमड़ी की आंखों में खुशी नहीं थी, बल्कि कोई पुराना डर था। कहीं वो इस शादी को मजबूरी में तो नहीं निभा रही। नहीं नहीं बंदर, आज तो वो सबसे खूबसूरत लग रही। शायद उसने अपने अतीत को छोड़कर नई शुरुआत करने का फैसला किया है। हर इंसान, अरे जानवर, को दूसरा मौका मिलना चाहिए। तुम जानते हो, ये शादी मेरे लिए सिर्फ एक बंधन नहीं, एक परीक्षा है। मैं चाहती हूँ कि इस जंगल को लगे मैं भी बदल सकती हूँ, मैं भी भरोसे लायक हूँ। पर दिल के किसी कोने में अब भी डर है, कहीं मेरा अतीत हमें सताने न लौट आए। अतीत की परछाई तभी मिटती है जब हम रोशनी की ओर बढ़े। अब मैं हूँ तुम्हारे साथ, तो तुम्हें डरने की कोई जरूरत नहीं। आज से तुम्हारा हर घाव मेरा है, और तुम्हारी हर मुस्कान मेरी जिम्मेदारी। वाह, ये बातें सुनकर तो मेरी आंखें भी नम हो गईं। कौन सोच सकता था कि वही लकड़बग्घा जो पहले डर का नाम था, अब किसी का सहारा बन जाएगा। प्यार वाकई सब बदल देता है। कभी कभी वो लोग जो सबसे ज्यादा टूटे होते हैं, वही सबसे मजबूत बनते हैं। लोमड़ी और लकड़बग्घा दोनों ने दर्द देखा, मगर आज वो दर्द ही उन्हें जोड़ रहा है। शायद यही सच्चे रिश्ते की पहचान है। चलो, अब तो मैं मान गई कि ये शादी सच्ची है। लोमड़ी अब चालाक नहीं, समझदार लग रही है, और लकड़बग्घा, वो अब डर नहीं, भरोसे की निशानी बन गया है। शायद अब मैं खुद को माफ कर सकूंगी। आज पहली बार लगता है कि मैं किसी पर भरोसा कर सकती हूँ, और ये एहसास किसी भी चाल से कहीं ज्यादा खूबसूरत है। तो फिर वचन लो लोमड़ी, आज से हमारे बीच कोई छल नहीं रहेगा। हम दोनों अपनी सच्चाई के साथ जिएंगे, चाहे दुनिया हमें समझे या नहीं, क्योंकि सच्चा प्यार लोगों की नजरों से नहीं, दिल की शांति से पहचाना जाता है। ढोल की थापों में घुली वो रात यादगार बन गई। लोमड़ी की आंखों में छलकते आंसू अब पश्चाताप नहीं, अपनापन बन चुके थे। मगर किसी अंधेरी झाड़ी में कोई और भी था जो इस शादी से खुश नहीं था। भेड़िए भाई, तुम्हें पता है जंगल में आज क्या हो रहा है? पूरा जंगल सजा हुआ है, हर पेड़ पर फूल, हर जानवर तैयार है। इतनी जल्दी क्यों आए हो चीते? ऐसा क्या हो गया कि पूरा जंगल त्योहार मना रहा है? क्या फिर कोई नया राजा बना है या कोई चाल चल रही है? राजा नहीं, लेकिन एक नई रानी जरूर बनने जा रही है। सुना है तुम्हारी पुरानी साथी लोमड़ी आज शादी कर रही है, और वो भी लकड़बग्घे से। क्या कहा तूने? लोमड़ी और लकड़बग्घा? नहीं, ये सच नहीं हो सकता।
पूरा जंगल बात कर रहा है। भेड़िए भाई, कहते हैं लोमड़ी ने कहा, अब मैं अपने अतीत को हमेशा के लिए भूलना चाहती हूँ। भूलना चाहती है? हाँ, तो उसने सोचा भेड़िया अब कहीं नहीं है। वो भूल गई कि धोखे की राख के नीचे अब भी बदले की चिंगारी दबी है। भेड़िए भाई, तुम क्या सोच रहे हो? कहीं फिर वही पुराने रास्ते पर तो नहीं चलने वाले? अब जंगल में शांति है, सब कुछ नया शुरू हो रहा है। शांति तब होगी जब सच्चाई सुनी जाएगी। चीते, वो लोमड़ी जिसने मुझे अधूरा छोड़ा, अब उसकी शादी के मंडप में मैं अतीत बनकर नहीं, तूफान बनकर जाऊंगा। तुम्हारी आंखों में फिर वही आग जल रही है जिसने कभी पूरा जंगल डरा दिया था। बस इतना याद रखना भेड़िए भाई, आग जलाओगे तो राख सबकी होगी। राख तो बननी ही है चीते, या तो मेरे दर्द की या उसके झूठ की। अब फैसला मंडप में होगा, वहीं जहां उसने मुझे भुलाने की कसम खाई है। चीता धीरे धीरे दूर चला गया, मगर हवा में अब एक नया तूफान उठ चुका था। भेड़िए के कदम मंडप की ओर बढ़ चुके थे और उसके साथ साथ चल रही थी एक अधूरी कहानी की लपट। शादी खत्म हो चुकी थी, सब जानवर अपने अपने घर लौट चुके थे, मगर लोमड़ी की आंखों में नींद नहीं थी। उसके कान किसी अनजानी आहट को पकड़ चुके थे। ये कैसी आवाज थी? क्या कोई मंडप के पीछे अब भी घूम रहा है? लकड़बग्घा तो गहरी नींद में है, पर मेरा दिल कह रहा है कोई पास ही है। क्या हुआ लोमड़ी, डर लग रहा है क्या? मैं हूं ना, अब कोई तुझे नुकसान नहीं पहुंचा सकता। चल आराम कर, रात बहुत लंबी थी। नहीं, ये सिर्फ डर नहीं, ये किसी जानी पहचानी मौजूदगी का एहसास है। ऐसा लगता है जैसे कोई मेरी हर हरकत पर नजर रख रहा है। शायद मेरा अतीत अब भी मेरे पीछे पीछे चल रहा है। लोमड़ी, अगर वो लौट आया है तो अब भागना नहीं, अब वक्त है उसका सामना करने का, क्योंकि डर जब तक छिपता है वो पीछा नहीं छोड़ता। हाँ, वो था भेड़िया, लोमड़ी का पुराना साथी, जिसे कभी उसने अपने झूठ से बचाने की कोशिश की थी, पर जिसने उसकी सच्चाई को धोखा समझ लिया था। हाँ, तो ये रही मेरी चालाक दुल्हन। सोचती थी भाग जाएगी, मुझे धोखा देकर शांति से जी लेगी। अब इस शादी का सुख मैं कैसे मिटाऊंगा? देखती जा लोमड़ी। ओह नहीं, वो भेड़िया है। अगर वो अब भी लोमड़ी के पीछे है तो कुछ बड़ा होने वाला है। मुझे तुरंत भालू को बताना होगा। रुको तोता, अगर भेड़िया को पता चला कि हम उसे देख रहे हैं तो वो कुछ भी कर सकता है। हमें ये सब चुपचाप देखना होगा और सही वक्त पर वार करना होगा। नहीं, ये सपना नहीं हो सकता। वो आवाज, वो सरसराहट, ये सब मैं पहले भी महसूस कर चुकी हूँ। क्या तू सच में लौट आया है? तो आखिर मिल ही गए। लोमड़ी, तेरी ये नकली मुस्कान, तेरी नई शादी, सब देख लिया मैंने। सोचा था तू मुझसे छिप जाएगी। भूल मत, तेरे हर झूठ की गंध मैं पहचानता हूँ। भेड़िए, मैं तुझसे भागी नहीं थी। हालात ने हमें अलग किया था। मैंने तुझे धोखा नहीं दिया, बस बचना चाहा उस अंधेरे से जो तू बन चुका था। मेरे लिए प्यार एक उम्मीद था, तेरे लिए बस एक खेल बन गया था। झूठ, तूने ही कहा था कि तू हमेशा साथ रहेगी, और जब मैं जंगल से निकला तो पीछे सिर्फ तेरे झूठ की राख बची थी। मैंने तुझ पर भरोसा किया था लोमड़ी, और तूने मेरा सब कुछ जला दिया। बस करो भेड़िए, अगर तेरा दर्द सच्चा है तो उसकी सजा जंगल नहीं देगा, वक्त देगा। लेकिन इस लोमड़ी पर उंगली उठाने से पहले याद रख, अब ये अकेली नहीं है। ओ, तो यही है नया हीरो। तू जानता भी है तेरी ये बीवी किस चालाकी से खेलती थी पहले। ये वही लोमड़ी है जिसने मुझे कभी छल से हराया था। आज तुझ पर भी वही चाल चलेगी। हाँ, मैं चालाक थी, क्योंकि मुझे जीना था। इस जंगल में औरत की चालाकी ही उसकी ढाल है। पर मैंने जो किया वो किसी को धोखा देने के लिए नहीं, खुद को बचाने के लिए था। तुझे लगता है उसने तेरा सब लूट लिया, पर क्या तूने कभी सोचा कि तूने उसका क्या छीना? उसका भरोसा, उसका सुकून, उसकी पहचान, सब कुछ तू ही तो ले गया था। तो क्या मैं ही खलनायक हूँ इस कहानी का? मैंने बस उससे प्यार किया था, शायद गलत तरीके से, पर अब मेरे पास खोने को कुछ नहीं बचा। अगर अब भी तेरे अंदर वो पुराना भेड़िया जिंदा है तो मैं तुझे माफ करती हूँ, क्योंकि नफरत वहीं खत्म होती है जहाँ माफी की शुरुआत होती है। चल भेड़िया, अब ये लड़ाई खत्म कर,
जंगल ने बहुत आंसू देख लिए, अब उसे शांति की जरूरत है। कभी कभी हारना ही जीत होता है, अगर उसमें सच्चाई बची हो। भेड़िए की आंखों में आंसू चमके और फिर वो धीरे से चला गया। न कोई शब्द, न कोई बदला, बस एक टूटा हुआ दिल पीछे छोड़ गया। लोमड़ी और लकड़बग्घा साथ खड़े थे, मगर उनके बीच भी एक सन्नाटा था। लोमड़ी, कल रात जो कुछ हुआ उसने पूरे जंगल को सोचने पर मजबूर कर दिया। प्यार, धोखा, बदला, सब इंसानी कहानियों जैसे लगे। पर आज हम जानना चाहते हैं, क्या ये शादी अब भी सच्ची है? हाँ हाथी महाराज, ये शादी सच्ची है, क्योंकि इस बार मैंने चाल नहीं, भरोसा चुना है। और भरोसा वही जो डर और शक के बाद भी बना रहे। मैं जानता हूँ, लोमड़ी ने जो किया वो किसी को छलने के लिए नहीं था, वो खुद को बचा रही थी। और इस जंगल में किसी ने भी उसकी बात सुनी नहीं थी। मैं उसके साथ हूँ, न सिर्फ एक साथी की तरह, बल्कि उसके अतीत को माफ करने वाले दोस्त की तरह। वाह, ये तो पहली बार है जब मैंने किसी शादी में माफी को वरमाला बनते देखा है। तू सच में किस्मत वाली है लोमड़ी। जंगल को तेरी कहानी से बहुत कुछ सीखने को मिला है। शायद अब हम सबको भी सीखना होगा कि हर चाल के पीछे कोई मजबूरी भी हो सकती है। हमने हमेशा लोमड़ी को चालाक कहा, पर कभी समझदार नहीं कहा। आज लगता है वो हम सबसे ज्यादा इंसान निकली। और मैं तो कल ही कह रहा था, कभी कभी सबसे तेज दिमाग वाला दिल भी झुक जाता है। आज वो झुका नहीं, बल्कि सच्चे रिश्ते में बदल गया। अब जंगल को नए सवेरे की शुरुआत करनी चाहिए। तो आज से जंगल में ये दिन याद रखा जाएगा, जब बदला हार गया और माफी जीत गई। लोमड़ी की शादी अब केवल उसका अधिकार नहीं, जंगल की सीख बन गई है। जंगल में हर प्राणी ने उस सुबह एक नई रोशनी देखी, जहाँ किसी की चालाकी नहीं, बल्कि सच्चाई ने कहानी पूरी की थी। धीरे धीरे सब अपने रास्ते चले गए, मगर हवा में अब भी वही बात गूंज रही थी। धोखेबाज, चालाक लोमड़ी सबके सामने मासूम बनने का नाटक कर गई वो। और मैं, जो उसे अपना मानता था, आज फिर अकेला रह गया। भेड़िए भाई, अब छोड़ दो ये सब। तूने जो देखा वो बीता हुआ है। कभी कभी खुद को मिटा देने से अच्छा होता है वक्त को माफ कर देना। माफी? हाँ, माफी तो वो देता है जो हार मान चुका हो। मैं हार नहीं मानता। चीते, उसने मेरी नजरों में जो आग लगाई थी वो अब राख नहीं बनने वाली। लेकिन अब जंगल तुझे खलनायक मानता है। अगर तू फिर वही रास्ता चुनेगा तो सब तुझसे और डरेंगे। कभी कभी जीत का मतलब लौटना नहीं, बदल जाना होता है। बदलना? हाँ, अब मैं बदलूंगा, पर उस रूप में जिसे जंगल याद रखेगा। वो लोमड़ी और उसका लकड़बग्घा सोचते हैं कहानी खत्म हो गई, पर कहानी का अंत तब होता है जब आखिरी सांस भी खामोश हो जाए। तुम्हारी आंखों में जो दिख रहा है वो डरावना है। भेड़िए भाई, अगर तू ये आग नहीं बुझाएगा तो एक दिन ये तुझे ही जला देगी। अब भी वक्त है, खुद को बचा ले। अब मुझे बचाने की जरूरत नहीं चीते, अब जंगल को मुझसे बचना होगा, क्योंकि जब भेड़िया का प्यार जलता है तो वो राख नहीं छोड़ता, बस डर छोड़ता है। सियार ने अपनी नजरें आसमान की ओर उठाई। चांदनी उसके चेहरे पर पड़ी और उसकी परछाई गहरी होती गई। हवा की दिशा बदल गई, पेड़ों ने हिलना बंद कर दिया और उसी सन्नाटे में दूर कहीं लोमड़ी की हंसी की गूंज सुनाई दी। या शायद वो सियार का वहम था।